अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने चैनल के तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद कहता हूँ। मैं हकीम मोहम्मद रिज़वान आपकी बारगाह में फ़िर एक नए नुस्खे के साथ हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैर व आफ़ियत से होंगे। दोस्तों, मैं आपके लिए बहुत नायाब और कीमती नुस्खे हर रोज़ लेके आता हूँ। और अब मैं आपको कई दिन से तिब्बे नबवी की रोशनी में आपको चंद इमराज़ के ताल्लुक़ से नुस्खे बता रहा हूँ। और आज जो मेरा टॉपिक है वो दमे के लिए है, या फिर एलर्जी की वजह से बच्चों में होने वाला दमा, खांसी, या फिर जैसे बदलता मौसम, इस वक्त से सीने का जकड़ जाना। इसका आज मैं आपको बेहतरीन नुस्खा बता रहा हूँ। तो आइए नुस्खा आप तक मैं पहुँचाऊँ उससे पहले मेरी आपसे गुजारिश है, प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों, अगर एलर्जी की वजह से होने वाले दमे से बच्चे परेशान रहते हों, खांसी और उनको कफ़ की शिकायत हो जाती हो, तो फिर मैं आज जो नुस्खा बताने वाला हूँ तिब्बे नबवी की रोशनी में, उसको चंद दिन इस्तेमाल करा दें, इंशाअल्लाह बच्चे बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आपको लेनी है अजवा खजूर। अजवा खजूर ले लें दोस्तों। और अजवा खजूर लेने के बाद थोड़ा काली मिर्च का पाउडर ले लें, ठीक है, चुटकी भर पाउडर ले लें, थोड़ा सा शहद मिला लें। अब तीनों को एक जगह मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद उसको थोड़ी थोड़ी देर के बाद चाटते रहें, चाहे वो बड़ों को खांसी हो या बच्चों को खांसी हो, दमे की शिकायत हो। इंशाअल्लाह ये आपको सब में बहुत जल्द अच्छा रिज़ल्ट पहुँचाएगा और आपको वक्ती फ़ायदा पहुँचाएगा, बहुत जल्दी फ़ायदा पहुँचाएगा, ठीक है। तो इस आसान से नुस्खे को आप इस्तेमाल करें और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। इंशाअल्लाह फिर होगी किसी अगली वीडियो मुलाकात। तब तक के लिए दे इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।